मम्मी बहुत हल्ला करने लगती है, तभी मेरे पापा आकर उनको बहुत मारने लगते हैं और सारे मोहल्ले वाले घर आ जाते हैं और वो पूछने लगते हैं क्या हो गया, इतना हल्ला क्यों हो रहा है। तभी अचानक पता चलता है कि मेरे पापा उनको बहुत मारे हैं। तभी मेरे मामा आ जाते हैं दुबई से और वो बोलने लगते हैं दुनिया भर के सारे गन चलते हैं, लेकिन जो बना रहा इसके बारे में जिक्र नहीं किया। बात क्यों 64 मुट्ठों की सलामी बन। बाकी सारे सत्य गलत रेसिपी बताते हैं। खाना बनाने तो इस्लाम बुद्धि से सीखो, अगर गलती से भी कहीं मिल जाए तो सारे करे मार चोट देंगे। वीडियो का कमेंट करके बताना, फेस पर नहीं तो फेस को फॉलो कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।